हैदराबाद के हुसैनी आलम पुलिस स्टेशन हुदूद के तहत इत्तेफाकी तौर पर गोली चल जाने के नतीजे में एक हेड कांस्टेबल की हुई मौत। पुलिस जराये के मुताबिक सूर्यापेट ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले 29 साला भूपति श्रीकांत हुसैनी आलम पुलिस स्टेशन में हेड कांस्टेबल के तौर पर काम कर रहे थे। गुज़िश्ता 2 महीने से वो कबूतर खाना के पास गार्ड ड्यूटी अंजाम दे रहे थे। सुबह की अव्वलीन सातों में श्रीकांत जो कि सो रहे थे कि अचानक इत्तेफाकी तौर पर गोली चल गई, जिसके नतीजे में वो शदीद तौर पर ज़ख्मी हो गए। इन्हें फौरी तौर पर बगैर से इलाज अस्पताल ले जाया गया, लेकिन वहां पर वो ज़ख्मों से जांबर ना हो सके। पुलिस ने एक मुकदमा दर्ज करते हुए इस पूरे मामले की छानबीन भी शुरू कर दी है। आइए जानते हैं इस खुसूस में मुकम्मल तफसीलात। पेश है DTV9 की एक खुसूसी रिपोर्ट। मज़ीद ताज़ा तरीन खबरों से अपडेटेड रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसमें हिंदी में गुड मॉर्निंग। एक श्रीकांत हेड कांस्टेबल उन्होंने गार्ड इंचार्ज है या कबूतर खाने पे हमारे पुलिस आउटपोस्ट में उन्होंने गार्ड इंचार्ज है। गार्ड चल रहा है वहाँ पर, गार्ड इंचार्ज है। 1 बजे गार्ड चढ़ाने के बाद 1:30 बजे तक बात करके उन्होंने रेस्ट रूम में सो गए। वो मिसफायर हुआ, हाथ में ऐसा लगा क्या है नहीं मालूम, लेकिन मिसफायर हुआ। उनको इंजरी हुआ, हेड इंजरी हुआ और उनको इमीडिएटली उस्मानिया जनरल हॉस्पिटल को लेके आए। इसमें हम ट्रीटमेंट चल रहा, थोड़ा तो क्रिटिकल है। अगर थोड़ा चांसेस है तो हम डॉक्टर्स के अगर बोले तो बाहर दूसरा हॉस्पिटल को भी शिफ्ट कर दे। वो मिसफायर हुआ है, फिलहाल तो वही इन्फॉर्मेशन है। हम लोग केस दर्ज करके तहकीकात कर रहे हैं। साहब, ये मिसफायर कहाँ पर हुआ सर? ये कबूतर खाने के पास पुलिस आउटपोस्ट में जो गार्ड है वहाँ पर। सर ये ड्यूटी पे थे सर? श्रीकांत आपको बोला ना गार्ड इंचार्ज का मतलब ड्यूटी पे है ना। राइट, थैंक यू। ओके, शुक्रिया।